अभी थोड़ी थोड़ी आई है, अभी जैसे जैसे देखो आपको दो आवाज़ सुनाई दे रही होगी। हेलो सर, आज की वापस से मेंटेनेंस से जुड़ी हुई है सभी लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में थोड़ा डिफरेंट रहने वाले हैं। आज हमने इसकी सर्विसिंग डन करवा के ये वाला वीडियो मैं शूट कर रहा हूँ। आप मेरे पे विश्वास नहीं करोगे, मेरे को पता ही था, इसीलिए मैं वो सब चीज़ें साथ लेके आया हूँ। तो चलो कार के अंदर जाके बताता हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें इस बार मैंने चेंज करवाई है पूरी तरीके से। बेसिकली इसमें बताऊँ तो अपने आगे की तरफ से जो ब्रेक पैड आते हैं वो चेंज करवाई इस वाले सर्विस के अंदर। तो पहले वो नीचे रखे, मैं वहाँ पे मैकेनिक भाई के पास लेके आया वो कौन से ब्रेक पैड रहने वाले। आगे की तरफ से दोनों के दोनों ही चेंज करवा दिए मैंने। सबसे पहले बात करते हैं ये वाला ब्रेक पैड जो अपने निकला हुआ है आगे की तरफ से। इसमें अगर आपको बताऊँ तो एक इंडिकेटर आता है, वो एक ही साइड इंडिकेटर आता है, दो साइड इंडिकेटर नहीं आता, दोनों के अंदर। अगर मैं आपको बताऊँ तो ये वाला अगर आप इंडिकेटर देख पा रहे होगा तो ये वाला इंडिकेटर आता है यहाँ पे। जब अपने ब्रेक पैड जो घिस जाते हैं इस तरह से, तो ये वाला जो अपना इंडिकेटर आता है वो अपने डिस्क के साथ घिसता रहता है, तो बहुत ज्यादा आवाज निकलता रहता है घिस घिस के। तो आपको पता चल जाता है कि अपने ब्रेक पैड खराब हो चुके हैं, यानी कि घिस चुके हैं, तो अपनी अपन चेंज करवाने की जरूरत पड़ गई है। अगर आप इसमें से भी अगर देख पा रहे तो पूरा चमक रहा होगा एक साइड। दूसरी साइड का मैं आपको बताता हूँ, वो पूरा नहीं चमकेगा क्योंकि उसमें थोड़ा बहुत बाकी था, अभी डिस्क पैड बचा हुआ था। देखो ये वाला जो इंडिकेटर था इसमें बहुत कम घिसा, यानी कि अभी ऑलमोस्ट खत्म होने वाला था। ये वाला डिस्प्ले अपने इस तरफ का है और ये वाला डिस्प्ले अपने आगे की तरफ जो लगा हुआ है ड्राइवर साइड टायर उसका है। तो देखो इतना सारा घिस गया है, तो ये हमने चेंज करवा दिया। बिलिंग के बाद में कर लूंगा। तो ये दोनों हमने चेंज करवा दिए। बाकी एक और भी परेशानी आ रही थी, जो पीछे का तरफ अपना दरवाजा आता था ड्राइवर साइड पीछे का वाला, वो दरवाजा बाहर से नहीं खुल पा रहा था। बाहर तो क्या अंदर से भी नहीं खुल पा रहा था, वो अभी खुलता हुआ हो चुका है पूरी तरीके से। उसमें एक केबल आती है वो चेंज करवा दिया। अगर मैं आपको करके भी दिखा देता हूँ, यहाँ से लॉक खोल के, तो देखो ये वाला जो लॉक आता है वो खुल नहीं पा रहा था, लेकिन अभी खुल पा रहा है और अंदर से भी दरवाजा खुल पा रहा है। तो देखो ये हमने खुल गया पूरा अपना दरवाजा, और यहाँ से हम बंद भी कर पाएंगे, ऑब्वियसली बात है। तो अभी ये खुलता हो चुका है। वो एक दिक्कत थी इसमें वायर ही हमने चेंज करवा दिया पूरा का पूरा। और यहाँ पे अपने तो डिस्प्ले हो गई। एक और मैं आपको परेशानी बताता हूँ, जब ये वाली कार का एसी चल रहा होता है, यानी कि अपने जो पहले नंबर पर जब हम एसी रखते हैं तो बाहर की तरफ से अपने दो फैन लगे होते हैं, एक हम टेम्परेचर का, एक हो गया अपना एसी का। इन दोनों में से कोई भी एक फैन, मानो कि दोनों के दोनों एक टाइम पे जैसे बंद हो जाते थे फैन, तो पूरी की पूरी कार फड़फड़ाने लगती थी, यानी कि ऑलमोस्ट बंद होने की कगार पे आ जाती थी ये वाली कार। वो भी ठीक करा ली। इस भाई को मैंने पूछा क्या दिक्कत आ रही थी, तो भाई ने मेरे को बताया कि टोटल बॉडी पूरी की पूरी क्लीन करने की जरूरत पड़ी। ऑब्वियस पता ही था मेरे को कि इसके टोटल बॉडी हमने आज तक क्लीन नहीं करवाई थी, तो बहुत ज्यादा गंदी हो चुकी होगी, तो वो क्लीन होकर अपनी कार पूरी की पूरी सेट हो गई। तो ये दूसरी चीज होगी। बेसिकली तीन चीज हो गई, अपनी एसी वाली, जो ये वाले डिस्प्ले चेंज करवाई वो, और अपने पीछे की तरफ से जो दरवाजा नहीं खोल पाया उसकी केबल चेंज करवा दी। अभी मैं आपको बिलिंग की तरफ ले जाता हूँ। उसके बाद मैं आपको एक ऐसी आवाज़ सुनाऊंगा जो आज तक मैंने शायद ही कभी दूसरी इको में सुनी है। अगर आपने सुनी होगी तो मेरे को नहीं पता, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो अगर आपने वो आवाज़ भी सुनी है। लेकिन ये आवाज़ मैंने पहली बार इस वाली कार के अंदर सुनी है, और ये वाली आवाज़ पहले भी आई थी, तब मैंने पूरे का पूरा साइलेंसर चेंज करवाया था। बेसिकली ये साइलेंसर मैंने देख के दूसरा वाला साइलेंसर लिया था, कबाड़ी में से मिल जाता है, और उसके अंदर कैटेलिटिक कन्वर्टर वाला था, मिट्टी वाला था, बेसिकली खोखला नहीं था वो, और ये भी खोखला नहीं है, वो भी मेरा चला गया था। और उसमें मैंने 6-7 हज़ार रुपये, मेरे को एग्जैक्ट नहीं पता, लेकिन उतने मैंने ज़्यादा पे किए थे उस वाला साइलेंसर देने के बाद भी। तो वो भी आपको मैं सुनाऊंगा कि किस तरह से आवाज़ करती है साइलेंसर। बेसिकली साइलेंसर का इशू है, हो सकता है कुछ कुछ गाड़ी में इसकी आवाज़ दूसरी है, लेकिन आप इस वाले आवाज़ को सुन सकते हो एक बार, तो आपको बड़े तरीके से समझ आ जाएगा कि किस तरह से वो आवाज़ करता है। सबसे पहले बात करते हैं बिलिंग के बारे में, तो अपने ये वाला पार्ट पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाए। तो ये रहा बिल आपके सामने। यहाँ पे अपने ब्रेक पैड की बात करो तो 820 रुपये की उसकी कॉस्टिंग लगी है। साथ ही आपने जो वो लॉक के बारे में बताया, जो केबल अपने चेंज करवाया पीछे वो 180 रुपये की वो। ये अपनी टोटल बॉडी यानी कि से जुड़ी हुई है 220 रुपये उसकी कॉस्टिंग है। साथ ही अपने अपने लेबर चार्ज सब कुछ इंक्लूडिंग किया है, तो वो 1050 रुपये की लेबर चार्ज लगी है। टोटल बिल है वो 2270 रुपये का अपना बिल आया। तो ठीक ठाक, इतना कुछ ज्यादा भी नहीं है, क्योंकि इसमें से काफी सारी चीज पहली बार चेंज, जैसे कि अपने ब्रेक पैड हो गए, टोटल बॉडी क्लीनिंग हो गई, साथ ही अपने जो पीछे की तरफ लॉक का जो वायर आता है वो हमने चेंज करवा दिया। तो वो सब पहली बार ही दिक्कत आ रही है, तो मैंने कोई इतना भी कॉस्टिंग ज्यादा नहीं लगती। बाकी इस वाले ब्रेक पैड की बात करूँ तो ये मारुति की तरफ से लगाए गए थे, कोई भी वो चेंज नहीं हुए थे। कोई कंपनी मेरे को नहीं दिख पा रही एग्जैक्ट किसे होने के कारण, कुछ MFE करके कुछ लग रहा है। अगर आप इस एंगल से देखोगे तो बेटर समझ पाओगे कितना इसमें इस पैड में अंतर है। आप इस वाले को देखो, अभी घिसने का घर पे ही था, और अभी मैं दूसरा वाला दिखाता आपको जो जिनमें से आवाज़ आ रही थी, तो वो आप देखो कंपेयर में। ये देखो इस साइड से पूरा घिसा पड़ा है, ये घिस ही रहा था अपने डिस्क के साथ, तो घिस के इधर छोटा हो गया। और ये वाला देखो इस साइड,
अभी इस एंगल से देखते हो तो अभी घिसने की पूरी तैयारी पे ही था ये वाला, तो टायर से भी आवाज आना शुरू हो जाती कुछ दिनों के बाद ही। अच्छा हुआ चेंज करा दिया अभी के अभी, वरना वापस से सब चीजें रिपीट करवानी पड़ जाती। तो छोड़ो इन सभी बातों को, लेकिन अभी मैं आपको वो वाली आवाज सुनाने जा रहा हूँ, तो थोड़ा गौर से सुनना। मैं एसी बेसी सब बंद कर दूंगा। उस आवाज के लिए कुछ भी नहीं करना, आपको थोड़ा गियर रेव करना पड़ेगा। थोड़ा रास्ता भी खाली कम पड़ा है, तो वो आवाज मैं आपको सुनाने जा। तो चलो भाई, अपने भी हैंड ब्रेक डाउन कर लिया, सीट बेल्ट पहन के फर्स्ट गियर में लगा लिया। अभी थोड़ी बहुत हाई रेव करनी पड़ेगी, तब जाके वो वाले आवाज आएगी साइलेंसर में से। तो देखो अभी थोड़ी थोड़ी आई है, अभी जैसे जैसे देखो तो आपको दो आवाज सुनाई दे रही होगी, एक तो अपनी रेव की और पीछे की टक टक आवाज आ रही है। तो इस तरह से वो आवाज करते हैं। अभी तो बस शुरुआती स्टेज में ये वो वाली आवाज, लेकिन जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा टाइम आगे जाएगा तब ये वाली आवाज और भी ज्यादा तेज होती जाएगी। थोड़े थोड़े आपने अगर आप अपनी कार 30 से ऊपर ले जाओ, अगर आपने गियर चेंज नहीं किया दूसरे में तीसरा, तब जाके वो वाली आवाज शुरू हो जाती है। अभी तो बस शुरुआती स्टेज में ये बहुत कम आवाज आएगी। नॉर्मल गियर शिफ्टिंग में बिल्कुल भी आवाज नहीं आएगी। जैसे चीजें पुरानी होगी तब आवाज बढ़ती जाएगी। आगे भी मेरे साथ ऐसा ही हुआ था। तो ये आवाज वापस सुनो साइलेंसर वाली, देखो लेकिन रेव के साथ आपको दूसरी आवाज भी आ रही होगी साथ में, वो सुनो आप। आई होप सो कि ये वाली आवाज क्लियर आई होगी। जब मैं एडिटिंग करूँगा तभी पता चलेगा कितनी क्लियर आई है ये वाली आवाज। हाँ जी भाई, तो अभी बात करें चलने बलने में कुछ फर्क आया कि नहीं आया। देखो अपनी टोटल बॉडी क्लीनिंग से कार थोड़ी बहुत स्मूथ हो गई। अगर मैं आपको न्यूट्रल भी करके दिखाऊं तो ये अपनी कार न्यूट्रल हो गई। अपने एसी भी बंद कर दिया यहाँ पे और फ्लोर बंद कर दिया। अभी आप सुनो कितनी शांत हो गया केबिन इसका। देखो तो ये वाली कार एकदम स्मूथ हो गई है पहले के मुकाबले भी। तो ये एक बदलाव आया। बाकी ब्रेकिंग की बात करें तो मेरे को हल्की फुल्की ज्यादा इंप्रूवमेंट लगी ब्रेक के मामले में। जब हम पैडल को प्रेस करते हैं तो थोड़ा पैडल ऊपर आके ऐसा मेरे को लग पा रहा है पहले के मुकाबले। तो हल्की फुल्की मेरे को इंप्रूवमेंट लगी ब्रेकिंग में भी। बाकी तो इसकी ब्रेकिंग का सभी लोगों को पता होगा किस तरह से ब्रेकिंग आती है इसकी, तो उसमें कोई भी मेरे को डाउट नहीं है। हाँ लेकिन हल्की फुल्की इंप्रूव हो चुकी है पहले के मुकाबले। अभी बस ये वाली ब्रेकिंग हार्ड ना हो जाए। होता है ना, कई बार सुना होगा आप लोगों ने भी, और अपने जो डिस्क पैड चेंज करवाते हैं उसके बाद थोड़े बहुत ब्रेक हार्ड लगने शुरू हो जाते हैं। बस वो वाली एक दिक्कत ना है, वरना वापस से इसमें करना तो कुछ बड़ा नहीं होता। इसको निकल के वापस से सैंड पेपर तो उससे घिसना पड़ता है इस वाले डिस्क पैड को, तो वापस से अपनी चीजें वही के वही अपने अच्छे खासे ब्रेक लगना शुरू हो जाते हैं। वरना तो अगर नहीं हो तो लेथ वर्क कराना पड़ता है अपने डिस्क के साथ ऊपर की तरफ पड़ाते तो थोड़ी बहुत दिक्कत है, जिनके चलते अपनी ब्रेकिंग अच्छी खासी हो जाती है। लेकिन मेरे को लगता नहीं कि इस बार ये सब करने की नौबत आएगी। अच्छी खासी ब्रेकिंग अभी हो चुकी है इस वाली कार की। अगर हार्ड बार होता है तो वो भी काम करवा लेंगे डिस्क पैड का, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है उसमें। तो देखते हैं क्या होता है आगे। तो भाई आप लोगों में से कई सारे लोगों को अभी भी मेरे पे विश्वास नहीं आ रहा, तो मैं आपको बता दूं कि ये वाले जो अपने निकले हुए हैं ब्रेक पैड, इसकी कंपनी में आपको चेक करवाता हूँ। तो MFC करके, और यहाँ पे अगर आप देखते हो इस वाले टायर के अंदर से, तो देखो मैंने व्हील कवर निकल दिया। अब मैं आपको कंपनी भी दिखाता हूँ इसका। तो देखो MFC, और यहाँ पे भी अगर आप देखते हो तो ये वाले MFC क्योंकि सेमी कंपनी है। ये वाले अपने जो निकले वो है, उसके अंदर जो अपने नए वाला डलवा है वो ब्रेक पैड है। बाकी टायर की हालत देख सकते हो। तो ये आपने वो वाली आवाज़ तो सुनी ली होगी। तो यही अपना छोटा सा वीडियो था इन ब्रेक पैड से जुड़े और साथ ही अपने पीछे की तरफ से जो दरवाजा वाला लॉक वाला चेंज करवाया। तो होपफुली आगे को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करते हो। वीडियो में थैंक यू सो मच।